أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لهم عذاب في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل وكتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی عذاب ہے اور آخرت کا عذاب تو بہت ہی زیادہ سخت ہے انہیں اللہ کے غضب سے بچانے والا کوئی بھی نہیں اس جنت کی صفت جس کا وعدہ پرہیزگاروں کو دیا گیا ہے یہ ہے کہ اس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں اس کا میوہ ہمیشگی والا ہے اور اس کا سایہ بھی یہ ہے انجام پرہیزگاروں کا اور کافروں کا انجام کار دوزخ ہے جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ تو جو کچھ آپ پر اتارا جاتا ہے اس سے خوش ہوتے ہیں اور دوسرے فرقے اس کی بعض باتوں کے منکر ہیں آپ اعلان کر دیجئے کہ مجھے تو صرف یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ شریک نہ کروں میں اسی کی طرف بلا رہا ہوں اور اسی کی جانب میرا لوٹنا ہے اسی طرح ہم نے اس قرآن کو عربی زبان کا فرمان اتارا ہے اگر آپ نے ان کی خواہشوں کی پیروی کر لی اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے تو اللہ کے عذابوں سے آپ کو کوئی حمایتی ملے گا اور نہ بچانے والا ہم آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول بھیج چکے ہیں اور ہم نے ان سب کو بیوی بچوں والا بنایا تھا کسی رسول سے نہیں ہو سکتا کہ کوئی نشانی بغیر اللہ کی اجازت کے لے آئے ہر مقررہ وعدے کی ایک لکھت ہے اللہ جو چاہے مٹا دے اور جو چاہے ثابت رکھے لوح محفوظ اسی کے پاس ہے ان سے کیے ہوئے وعدوں میں سے کوئی اگر ہم آپ کو دکھا دیں یا آپ کو ہم فوت کر لیں تو آپ پر تو صرف پہنچا دینا ہی ہے حساب تو ہمارے ذمہ ہی ہے کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے چلے آ رہے ہیں اللہ حکم کرتا ہے کوئی اس کے احکام پیچھے ڈالنے والا نہیں وہ جلد حساب لینے والا ہے ان سے پہلے لوگوں نے بھی اپنی مکاری میں کمی نہ کی تھی لیکن تمام تدبیریں اللہ ہی کی ہیں جو شخص جو کچھ کر رہا ہے اللہ کے علم میں ہے کافروں کو ابھی معلوم ہو جائے گا
कि इस जहान की सज़ा किसके लिए है। ये काफिर कहते हैं कि अल्लाह, आप अल्लाह के रसूल नहीं। आप जवाब दीजिए कि मुझ में और तुम में अल्लाह गवाही देने वाला काफ़ी है और वो जिसके पास किताब का इल्म है। सूरह रात आयत नंबर 34 से आयत नंबर 43। मोहतरम सामीन, अज़ीज़ मां और बहनों, इससे कबल गुज़रा मुशरिकीन मक्का के ताल्लुक़ से कि जो मोजज़ात का मुतालबा करते थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मुतालबा कर रहे थे कि क़ुरान के ज़रिए पहाड़ों को चढ़ाया जाए, कोई मुर्दा उनसे बातें करे, क़ुरान ने इन तमाम चीज़ों को रद्द कर दिया। उसके बाद क़ुरान ने एक मिसाल बयान की कि जो अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा शरीयत उसके दीन के पर कायम है, ये ज़्यादा बेहतर है या वो जो अपनी ख्वाहिशात और अपने ख्यालात की पैरवी कर रहा हो। यकीनी बात है कि दोनों बराबर नहीं हो सकते। इंसान की ख्वाहिशात, उम्मीदें, तमन्नाएँ तो हमेशा बदलती रहती हैं और ये सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, दोनों चीज़ें। जबकि अल्लाह की नाजिल करदा शरीयत में और उसकी किताब, उसके दीन में कोई कमी नहीं हो सकती। उसके बाद कुरान मजीद ने कहा कि इन्हीं मुशरिकों के लिए दुनिया में अजाब है और आखरत का अजाब तो बहुत सख्त होगा। दुनिया में भी अल्लाह अजाब नाजिल करता है और उससे बड़ा अजाब क्या है कि इनकी पूरी ताकत, पूरी तवानाई के बावजूद भी मुशरिकीन मक्का ने क्या कुछ नहीं किया। नतीजा क्या हुआ? मुसलमानों की तादाद बढ़ती रही, खुद उन्हीं के दरमियान से लोग मुसलमान होते रहे। पूरी ताकत और हर किस्म की साजिश रचने के बाद नतीजा क्या हुआ? कुछ नहीं। एक इंसान के लिए कितनी तकलीफ़ की बात है कि वो इस्लाम का शदीद दुश्मन हो और उसके अपने घर में उसकी औलाद या उसका भाई या उसकी बीवी ये मुसलमान हो, वो कैसे बर्दाश्त करेगा? कर ही नहीं सकता। तो ये उन लोगों के लिए दुनियावी तौर पर सज़ा थी और उसके अलावा भी ज़हनी सुकून नहीं। इस्लाम के अलावा किसी भी मजहब के अंदर इंसान को ज़हनी सुकून नहीं है। जितने भी नॉन मुस्लिम मुसलमान होते हैं, जो हकीकत में अल्लाह के नाजिल करदा दीन की तलाश में होते हैं, जब ये मुसलमान होते हैं, मुसलमान होने के बाद जब इनसे सवाल किया जाता है कि आपको मुसलमान होने के बाद कैसा महसूस हो रहा है, तो एक मुश्तरका जवाब आपको तमाम लोगों के अंदर मिलेगा कि जब से हमने इस्लाम को कबूल किया, मुसलमान में दिल को इत्मीनान मिल गया, जो बेकरारी थी, सुकून नहीं था, वो सारी कैफियतें ख़त्म हो गई। इसलिए कि दिल अल्लाह के बग़ैर राज़ी नहीं होता। पैदा करने वाला खालिक वही है, तो उसके बग़ैर दिल कैसे राज़ी होगा? कभी मुतमइन नहीं हो सकता। तो बहुत बड़ी नेमत है और आखरत का अज़ाब बहुत संगीन है, ये तो हर कोई जानता है। अल्लाह ने अज़ाब की जो कैफियत बयान की, पानी इतना सख्त होगा कि पीने के बाद फ़कत था अमआहू, आंतड़ियों को काट देगा। तुहड़ का दरख्त खाने के लिए दिया जाएगा, जो पेट में उतरने के बाद इस तरह वो पेट के अंदर गर्दिश करेगा, कगल यल हमीम खौलेगा पेट के अंदर जाने के बाद, गर्दिश करेगा अंदर, ये हालत होगी। इंसान जिसे देख ले तो देखने के बाद कभी खाने का तसव्वुर ना करे, लेकिन भूख का आलम यह होगा कि उन्हें खाना होगा। सूरह इब्राहिम में आगे आ रहा है, इन लोगों को पानी क्या दिया जाएगा? वयस्का मिम्मा इन सदीद, सदीद पानी दिया जाएगा। इसकी तफसीर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, जैसा कि मुसनद अहमद के अंदर है, ओसारतु अहलिन नार, जहन्नमियों को सजा देने के बाद उनके जिस्म से रिसने वाला जो खराब मादा होगा, पीप है, मवाद, सारी चीज़ें, गलाजतें, यह जहन्नम की तह में जाकर जमा होगी और उन्हीं चीज़ों को, इन जहन्नमियों को पीने के लिए पेश किया जाएगा। इंसान सिर्फ सुन ले तो रूह कांप जाती है। तो ये आखरत का अजाब बहुत सख्त होगा और सबसे बड़ी बात यह कि उसके बाद मौत नहीं आएगी। इंसान ये सोचेगा कि मर जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, जैसा कि दुनिया में सोचता है कि कितनी बीमारियां, कितनी तकालीफ,
जब तक जिंदा है तब तक, मरने के बाद सब खत्म हो जाएगा। हालांकि ऐसा नहीं है, वहां मौत को पुकारेंगे मौत नहीं आएगी, मौत मांगेंगे मौत नहीं मिलेगी। ये जहन्नमी इकट्ठा होकर दारोगा जहन्नम मालिक के पास जाएंगे, सूरह ज़ुख़रुफ़ में अल्लाह ने बयान किया, और कहेंगे या मालिक लियक़्ज़ी अलैना रब्बुक, ऐ मालिक अपने रब से कहे कि हमें मौत दे दे, जिंदगी का खात्मा कर दे। वो कहेगा नहीं, इन्नकुम माकिसून, तुम्हें यहीं ठहरे रहना है, निकल नहीं सकते। तो अजाब बहुत सख्त होगा। इसके मुकाबले में अल्लाह ने जो जन्नत मुत्तकियों के लिए अहले ईमान के लिए तैयार की है, उसके बारे में कहा कि उसके नीचे नहरें बह रही होगी। आम तौर से आप देखिए कुरान मजीद के अंदर नहरों के बहने का तज़किरा ज़्यादा मिलता है, बागीतियों का, खुशहालियों का, सादाबियों का, इसलिए कि कुरान मजीद के अव्वलीन मुखातबीन सहरा नशीं थे, जिन्हें पानी जल्दी नसीब नहीं होता, बहुत मेहनत करके दूर दराज के इलाकों से पानी लाना पड़ता था। शादाबी उन इलाकों में आपको अभी नज़र आ रही है, उस वक्त तो नज़र नहीं आती थी। तो ऐसे में पानी मिल जाए, नहरें जारी हो, ये सबसे बड़ी नेमत होती है। इंसान खाने से ज़्यादा प्यास का मोहताज होता है, पानी अगर शीरी मिल जाए जो पीने के बाद उसकी प्यास को बुझा दे, इससे बड़ी नेमत क्या है, बहुत बड़ी नेमत है। सबसे पहले अल्लाह ने उसी का तज़किरा किया, उसके बाद खाने का, उकुलहा दाइम, जन्नत का जो खाना होगा वो दायमी होगा, कभी ना ख़त्म होने वाला, इसलिए कि एक जन्नती को जैसा कि बुखारी की रिवायत में 100 आदमियों के बराबर खाने की ताकत दी जाएगी। 100 आदमी जितना खाना खाता है उतना एक अकेला आदमी खाएगा, इतना ज़्यादा उसको खाने की सलाहियत और ताकत दे दी जाएगी। अब इतना खाने के बाद ऐसा नहीं है कि खाने के बाद इंसान को कदाए हाजत देकर सारी चीज़ों की ज़रूरत पेश आए, नहीं, ये हमारा अपना दुनियावी जिस्म है, जन्नत में अता किया जाने वाला जिस्म अलग होगा, वहाँ का माहौल जुदा होगा और वो खाना बिल्कुल जुदा होगा, तो उसमें किसी भी किस्म की गंदगी, निजासत या इस तरह की चीज़ें तसव्वुर ही नहीं की जा सकती। जन्नत के बारे में कोई ऐसा तसव्वुर कि वो जन्नत की ताबीर के ख़िलाफ़ हो, ख़त्म, ये गवारा नहीं। जन्नत जन्नत है हर एतबार से। तो इंसान को वहाँ ना पेशाब की ज़रूरत, ना नाक से गंदगी निकलेगी, ना कज़ाए हाजत के लिए जाना होगा, बस जिस्म से कस्तूरी की मानिंद खुशबू निकलेगी, पसीना निकलेगा, वही उनका हाजमा होगा। अल्लाह ने जन्नत को इतना हसीन और हमारे निज़ाम हजम को इतना बेहतरीन बनाकर रखेगा, वह वदिल हुआ और उसका साया भी दायमी होगा। जन्नत में यहाँ दिन की तरह या जो ज़मीन के पर दिन और रात पाए जाते हैं वो माहौल नहीं होगा। आम तौर से साए का जो माहौल होता है, इंसान जो बहुत अच्छा महसूस करता है, जिसमें ना धूप की गर्मी हो और ना ही रात की सर्दी पाई जाती हो, इन दोनों के दरमियान का मौसम होगा, उसी को यहाँ साए से ताबीर किया। और जैसा कि बुखारी की रिवायत में भी है, तूबा का जिक्र गुजरा के ईमान वालों के लिए, जो ईमान और अमल सवाले से अपने आप को मुसव्विन किए हुए हैं, उन लोगों के लिए तूबा है। तूबा के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये एक दरख्त है जन्नत के अंदर, जिसके नीचे एक सवार 100 साल तक सफ़र करेगा लेकिन उसका साया ख़त्म नहीं होगा। क्या तसव्वुर किया जा सकता है? कहने का मकसूद ये कि वो कभी ना ख़त्म होने वाला साया होगा। तिल का उकबल लदीन तकव व उकबल काफिरीन नार, ये अहले ईमान मुत्तकियों का अंजाम है, और जो कुफ्र हैं अहले कुफ्र, उन लोगों का अंजाम जहन्नम है। आगे अब कुछ बातें अहले किताब से मुतलिक बयान की जा रही हैं, इसलिए कि मुशरिकीन मक्का का एक गहरा रब तो अहले किताब ख़ास तौर से यहूद से था, ये बहुत सारी बातों में अहले किताब से मशवरे लिया करते थे। असहाब कहफ के ताल्लुक से जो पूरे सूरह नाज़िल भी, उसका शान नज़ूल पढ़िए, तो इन लोगों ने यहूदियों से जाकर सवालात तैयार किए थे, कुछ ऐसे सवालात दीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका जवाब ना दे पाए। चुनांचे उन लोगों ने इन तीन चीज़ों के बारे में सवाल किया, रूह के बारे में सवाल किया, असहाबे कहफ के बारे में सवाल किया और ज़ुल्करनैन के बारे में सवाल किया। तीनों के जवाब में कुरान मजीद में मुकम्मल सूरह नाज़िल भी, सूरतुल कहफ, सारे जवाब दे दिए गए।
अब यहाँ अहले किताब के ताल्लुक से कुरान मजीद बयान कर रहा है। अहले किताब कुरान कह रहा है अल्लदीन अतैनाहुमुल किताब यफरहून बिमा उज़िल इलैक, वो आपकी तरफ जो वही नाजिल की जा रही है उससे खुश होते हैं। क्यों खुश होते हैं? उसकी वजह यह है कि कुरान मजीद तौरात की तस्दीक करता है, इंजील की तस्दीक करता है। इस एतबार से वो लोग खुश होते हैं कि कुरान में हमारी अपनी किताबों की तस्दीक मौजूद है कि अल्लाह ने तौरात को नाजिल किया, इंजील को नाजिल किया। उस एतबार से लेकिन वमिन अल अहज़ाब मन युनकिरु बादा, उसमें से कुछ गरो ऐसे हैं जो कुरान मजीद की कुछ तालीमात का इनकार करते हैं, नहीं मानते। और उन्हीं लोगों के बारे में कहा कुल इन्नमा उमीतु अन अअबुदल्लाह, आप इन लोगों से कह दीजिए कि मैं सिर्फ अल्लाह की इबादत करता हूँ और उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। इलैही अदु व इलैही मआब, उसी की तरफ बुला रहा हूँ और उसी की जानिब मेरा लौटना है। ये जो बात कुरान ने कही कि कुरान के ऊपर अहले किताब खुश होते हैं उसके नाजिल होने पर और कुछ चीज़ों का इनकार करते हैं उनकी जमात, है ऐसा है। और उनमें से जो इंसाफ पसंद थे, मुनसिफ मिजाज थे, उन लोगों ने इस्लाम को कबूल भी किया, जैसा कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने सलाम रज़ी अल्लाह ताला ने आगे चलकर काब अहबार जो ताबेई थे उन्होंने भी इस्लाम को कबूल किया। एक लिस्ट है अहले किताब में से यहूद की कि इन लोगों ने इस्लाम को कबूल किया। अब कुरान ये कह रहा है गरचे ये कुरान के नाजिल होने के बाद खुश होते हैं और कुछ का इनकार करते हैं, इसके बावजूद इन लोगों की बातों में आपको नहीं आना है। गरचे ये इस्लाम की बास चीज़ों की तायीद करते हैं, कुरान के नुजूल से खुश होते हैं, लेकिन आप इन लोगों की बात नहीं मानेंगे। हमारे यहाँ एक मिजाज जो पाया जाता है उसी की तरदीद है। बाज़ लोग ये कहते हैं कि हिंदू मत के अंदर, वैद वगैरह के अंदर भी कुरान मजीद से मुतालिक या तौहीद से मुतालिक कुछ बातें मिलती हैं, तो क्या इन बुनियादों के पर हम वैद को रद्द ना करें? जितना सही है ठीक है, कुरान मजीद ने तायद की इसलिए हम मानते हैं, बाकी जितनी गलत बातें हैं हम सब की तरदीद करेंगे। ऐसा नहीं है कि कुछ सही बातों की बुनियाद के पर बकिया बातों की तरदीद नहीं करेंगे, या ये कहेंगे कि वो लोग भी मुसलमान हैं और उन लोगों का तरीका भी सही है। नहीं, कुरान सिर्फ जिन चीज़ों की तायद करता है वो हमारे नज़दीक अहमियत रखती है और बाकी बातें हमारे नज़दीक बातिल हैं, गलत हैं, उनका रद्द किया जाएगा। ये असल चीज़ है। कुरान मजीद ने यहाँ पर लाकर बयान किया कि मैं सिर्फ अल्लाह की इबादत करता हूँ, उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता, इसलिए कि यहूदियों ने भी बहुत सारी तहरीफात की, अकीदे को मस्क किया। ईसाइयों ने भी, यहूदियों ने हज़रत उज़ैर को नऊज़ बिल्ला अल्लाह का बेटा बना दिया, अकीदे को ख़राब कर दिया। ईसाइयों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को और आगे चलने के बाद हज़रत मरियम को भी माबूद बना दिया, काबिल इबादत, और आज भी उनकी इबादत की जा रही है। और वो अपने अकीदे के पर इतना पुख्ता थे कि नजरान के ईसाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुबाहला करने के लिए मदीना आए हुए थे। ये बात अलग है कि मुबाहला नहीं किया, वापस चले गए। वो अपने अकीदे के पर इतनी पुख्तगी के साथ जमे हुए हैं, जब वो बातिल होकर, गलत होकर, अपने बातिल अकीदों पर इतनी पुख्तगी के साथ जमे हुए हैं, तो हम सही होकर डंके की चोट के पर अपना अकीदा क्यों ना बयान करें? हमें तो और सख्ती के साथ उसके पर जमे रहना चाहिए। कुरान आगे बयान कर रहा है कि वकदालिक अंज़लनाहु हुक्मन अरबिया, इसी तरह हमने इस कुरान को अरबी जबान का फरमान बनाकर उतारा है, अगर आपने उनकी ख्वाहिशों की पैरवी कर ली इसके बाद कि आपके पास इल्म आ चुका है। यहाँ इल्म से मुराद इल्म वही है जो आपको अल्लाह की तरफ से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के वास्ते से अता किया गया है। तो जब आपके पास वाज़े तौर के पर शरीयत आ चुकी है तो आप उनकी ख्वाहिशों की पैरवी नहीं करेंगे। तो अल्लाह के अदाबों से आपको, अगर आपने उनकी पैरवी की तो अल्लाह के अदाबों से आपको कोई हिमायती मिलेगा ना बचाने वाला। इल्म यानि अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा शरीयत, इसके आने के बाद अब किसी की बात नहीं मानना है, बात ख़त्म हो जाती है। अब यहाँ आज लोगों में जो एक मिजाज बना हुआ उसका खुला रद्द है, जिसे हम तकलीद शख्सी के नाम से ताबीर करते,
इमामों की, फुकहा की, बुज़ुर्गों की जो तकलीद की जा रही है। क़ुरान कह रहा है कि इल्म के आने के बाद नबी को कह रहा है कि अगर आप अहले किताब की यानि तौरात के अंदर जो चीज़ें हैं और इंजील के अंदर जो चीज़ें हैं जो कि मस्क कर दी गई हैं, अगर आपने उसकी पैरवी की तो अल्लाह से आपको कोई नहीं बचा पाएगा। तो जब नबी का मामला ऐसा है कि अगर वो दीन छोड़कर इंजील या तौरात की बातें मानने लग जाए जो कि अल्लाह की तरफ से नाजिल करता है, उसमें कुछ तहरीफात भी हैं, तो अल्लाह के नबी को बचाने वाला कोई नहीं होगा। तो आज मुसलमान, कुरान और हदीस के मुकाबले में कोई आसमानी किताब नहीं बल्कि इंसानों की अपनी फ़िक्र या उनकी अपनी ताबीरात, उनके अपने ख्यालात जो वाज़े तौर के पर कुरान हदीस से टकराते हैं उसको माने तो एक कैसे हो सकता है कि वह अल्लाह के अपने आप को बचा पाएंगे। ये बहुत संगीन जुर्म है, छोटा जुर्म नहीं है कि आप अल्लाह के दीन को रद्द करके किसी और दीन को माने या किसी और चीज़ को तरजीह दें। बताने का मकसद क्या है कि नाउस बिल्ला अल्लाह ने जो शरीयत उतारी थी वो बंदों के मिजाज या उनके हालात के एतबार से बेहतर नहीं थी, बाद में आने वाले किसी इमाम ने, किसी फकीर ने उससे बेहतर बना दिया। नाउस बिल्ला, अल्लाह का दीन इतना मोहताज नहीं है। अल्लाह ने क़यामत तक के लिए इस शरीयत को नाजिल किया है। हम ये कह रहे हैं कि 100-200 साल के बाद इस्लाम को किसी नई तशरी की ज़रूरत पेश आ गई जो असल में कुरान हदीस की नहीं है, उसमें तब्दीलियों की नाउज़ बिल्ला ज़रूरत पेश आ गई। नहीं, इस्लाम अल्लाह ने जो जिस शक्ल में नाजिल किया है उसी को फ़हम सहाबा के एतबार से माना जाएगा। अब यहाँ एक एतराज़ और था मुशरिकीन मक्का की तरफ से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को टारगेट किया जाता था। वो कहते भी थे माली हादर रसूल याकुलु तुआम वयम्शी फिल अस्वाक, ये कैसा नबी है, ये तो खाना खाता है, बाजारों में चलता फिरता है, यानी इंसान है। जबकि किसी इंसान को नबी नहीं होना चाहिए, फरिश्ते को नबी होना चाहिए। वो कहते थे बिलौला उन्ज़िल इलैहिल मलाइका, इसकी तरफ कोई फरिश्ता क्यों नहीं नाजिल किया गया। तो अल्लाह ने भी उसका वही जवाब दिया, फरिश्ता आता उस पर भी एतराज़ होता, उस पर ये एतराज़ होता, ये तो फरिश्ता है, इसे जब खाने की ज़रूरत नहीं, पीने की ज़रूरत नहीं, सोने की ज़रूरत नहीं, बाल बच्चों की ज़रूरत नहीं, इसे क्या मालूम है कि ज़िंदगी की क्या तकालीफ होती है, उस पर भी एतराज़ होता। ये हमारी तरह होता तो समझ में आता कि इंसान को क्या तकालीफ उठानी पड़ती है, उस पर भी एतराज़ होता। तो अल्लाह ने उस चीज़ को रद्द कर दिया, फरिश्ता एक अलग मखलूक है, इंसान को समझाने के लिए उन्हीं के दरमियान का एक मॉडल उनको दिया गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस्वा बनाया गया। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टारगेट करते थे उनकी ज़ाती ज़िंदगी को। तो कुरान ने उसको जवाब दिया कि हम आपसे पहले भी बहुत से रसूल भेज चुके हैं और हमने उन सब को बीवी बच्चों वाला बनाया। दीन अलग, दुनिया अलग, इस्लाम का ये मिजाज नहीं है। जैसा कि ईसाइयों ने रूहबानियत का तरीका इख्तियार कर लिया, रूहबानियत का तरीका ये कि अपने आप को सिर्फ इबादतगाह में लाकर महसूर कर दो, यही वजह है कि उन लोगों के यहाँ पर आपको तिजारत के अहकाम नहीं मिलेंगे, दुनियादारी नहीं मिलेगी। इस्लाम में ऐसा नहीं है, इस्लाम में दोनों चीज़ें, हुकूकुल्लाह भी है, हुकूकुल्इबाद भी है। अल्लाह का हक अदा करना है मस्जिद में आइए, बंदों का हक अदा करने के लिए मामला, तिजारत, सारी चीज़ें रखी गई और हर किसी के लिए अहकाम अल्लाह ने नाजिल किए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी, सूफ़ियत दरअसल रूहबानियत की ही एक शक्ल है कि अपने आप को दुनिया से काट कर सिर्फ अल्लाह अल्लाह किया जाए। आप बार बार एक बात का ध्यान दीजिएगा, ये जो लोगों को दुनिया से काटने की कोशिश की जाती है कि सिर्फ आप जमात में निकल जाइए, महीना लगाइए, हफ्ता लगाइए, अशरा लगाइए, साल लगाइए, क्यों ऐसा है, और दुनिया को बेहैसियत बेमाना बनाकर पेश किया जाता है। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमानदार ताजिर के बारे में कहा कि वह जन्नती है, इसलिए कि वह ईमानदारी के साथ तिजारत करता है, अमानतदारी के साथ तिजारत करता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसके लिए जन्नती होने की बशारत दी, जो मस्जिद में नहीं बल्कि लोगों के दरमियान रहकर तिजारत करता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को बेहतर करार दिया
कि जो लोगों के दरमियान रहता है अलाहदगी इख्तियार नहीं करता और उनकी तकालीफ, उनकी बातें या जो भी तानो तशरी इल्ज़ाम उसके पर लगाए जाते हैं उसको बर्दाश्त करता है। आपने कटने का नहीं, लोगों के दरमियान रहकर लोगों की इसलाह करने का हुक्म दिया। जितना वक्त आप मस्जिद में हैं उसका अपना वक्त तय है, उसके बाद आपकी ज़िंदगी अपनी घरेलू है और रिश्तेदारों के साथ। इस्लाम ने तमाम अहकाम दिए रिश्तेदारों के साथ जुड़े रहने का, लोगों के साथ बेहतरीन सलूक से पेश आने का, अपनी तजारत को ईमानदाराना बनाने का। यहाँ रूहबानियत सूफ़ियत नहीं कि अपने आप को काट कर सिर्फ अल्लाह की इबादत की जाए, कारोबार इन सारी चीज़ों को तर्क कर दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तजारत किया करते थे, खुलफा तजारत किया करते, सहाबा ताजिर थे और उसी तजारत की वजह से वह हिंदुस्तान तक आए और उनकी ईमानदारी की बुनियाद के पर लोगों ने उनके मामलात उनकी तजारत को देखकर इस्लाम को कबूल किया। यानी हमारी तजारत लोगों को इस्लाम की तरफ लाने का ज़रिया है। ये नहीं कि हम दुनिया के अंदर अगर कूदेंगे और दुनियावी मामलात के अंदर इंटरेस्ट लेंगे तो इससे हमारा दीन तबाह होगा, नहीं, बल्कि वो तो रास्ता है, वो ज़रिया है लोगों को इस्लाम तक पहुँचाने का। तो ये अहम चीज़ है। ये नहीं कि आप अपने आप को दुनिया से काट कर सिर्फ मस्जिद में बंद कर लें। कुरान ने इसीलिए इन चीज़ों को रद्द किया। जो भी रसूल आया उसके आल औलाद थे, बीवी बच्चे थे, यानी वो दुनिया से मुंसलिक था, इंसानों से जुड़ा हुआ था, कटा हुआ नहीं था। किसी रसूल से नहीं हो सकता कि कोई निशानी बग़ैर अल्लाह की इजाज़त के ले आए। निशानी का मतलब मोजेज़ा, अल्लाह की इजाज़त के बग़ैर वो कोई मोजेज़ा नहीं ला सकता जब तक अल्लाह की इजाज़त नहीं होगी। और नबी जब चाहे तब मोजेज़ा नहीं है, जब अल्लाह चाहे तब मोजेज़े का ज़ुहूर होता है। बहुत सारे मकामात पर ख़ुद नबी को मालूम नहीं कि मोजेज़ा इस तरीके से ज़ाहिर होगा, आयन वक्त के पर पता चलता है कि हाँ मोजेज़े के लिए अल्लाह ने इस चीज़ को तय किया। हज़रत मूसा को नहीं पता था कि मेरी लाठी ही अजदहा बनेगी और तमाम लोगों के शोदाबाजियों को, जादूगरों की जादूगरी को ख़त्म करेगी। वो तो डर गए थे इब्तिदा में जब उन लोगों ने अपनी रस्सियाँ और लाठियाँ फेंकी और वो सांप की शक्ल इख्तियार कर ली। कुरान मजीद ने कहा कि मूसा डर गए थे। अल्लाह ने कहा कि डरने की ज़रूरत नहीं, अपनी असा को फेंको। मोजेज़ा पता नहीं था उनको कि मेरी लाठी ही इस शोबदाबाजी का तोड़ बनेगी मोजेज़ाती तौर पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में थे, लोगों को पानी की सख्त हाजत पेश आई, पानी कहीं मिल नहीं रहा था। करीब 1500 असहाबे किराम थे। अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगली के दरमियान से चश्मा जारी किया। आपको नहीं पता था, अगर आपको पता होता तो असहाबे किराम को पानी की तलाश में नहीं भेजते। तो ये नबी को भी नहीं पता होता है कब किस मोजेज़े का कैसे ज़ुहूर होगा, वो अल्लाह की तरफ से होता है, सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में। नबी अपनी मर्ज़ी से जो मोजेज़ा चाहे ना तो पेश कर सकता है, ना अपनी मर्ज़ी से उसके वक्त को तय कर सकता है। दोनों चीज़ों के मामले में नबी बेख्तियार होता है। आगे एक बहुत अहम आयत तकदीर से मुतालिक, अल्लाह फरमा रहा है यमहुल्लाहु मा यशा व युस्बित, अल्लाह जो चाहे मिटा दे और जो चाहे साबित रखे, लौह महफूज उसी के पास है। अल्लाह नबी कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत के ज़िम्न में हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु का एक असर नकल किया। ये काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे थे, चक्कर लगा रहे थे और दुआ मांग रहे थे कि अल्लाह अगर मेरी तकदीर में मेरा बुरा होना लिखा है उसको मिटा दे, और अगर मेरा अच्छा होना है तो उसको साबित रख। और उसके बाद इसी आयत को पढ़ा, यमहुल्लाहु मा यशा व युस्बित, अल्लाह जो चीज़ चाहता है मिटा देता है, जिसको चाहता है बाकी रखता है, लौह महफूज उसी के पास है। तो लौह महफूज में अल्लाह के इल्मों में सब कुछ है। ऐसा नहीं है कि जो चीज़ बंदा करने वाला है अल्लाह को बाद में मालूम पड़ता है तो उस चीज़ को मिटा देता है कि उसने ये नहीं किया। नहीं, अल्लाह के इल्मों में अज़ल से सारी चीज़ें, उसका इल्म कामिल है, सब चीज़ें उसके इल्म में। ये बंदों के शौक़ और जज्बे के लिए कि अल्लाह ने तकदीर में ऑप्शन रखे हैं कि अगर मेरा बंदा इस मोड़ के पर आने के बाद इस रास्ते के पर जाएगा तो उसको ये दूंगा, अगर वह इस रास्ते के पर जाएगा तो उसको ये मिलेगा, ऑप्शन रखे हैं। हालाँकि अल्लाह को सब इल्म है। तो अल्लाह से, और इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस भी है, ला यरुद्दुल क़ज़ा इल्ला दुआ,
तकदीर को सिर्फ दुआ बदल सकती है, तो दुआ मांगने से ये चीज़ तब्दील हो जाती है, यानी जो हमारी ज़िंदगी का वो ऑप्शन होता है जो हमारे लिए बुरा होता है अल्लाह मिटा देता है, और जो बेहतर होता है उसको साबित रखता है, लेकिन ये दुआ के मांगने और कोशिश करने के पर मुनहसर होता है। तो ये तकदीर का एक अहम बाब जो यहाँ लाकर बयान किया गया। उनसे किए हुए वादों में से कोई अगर हम आपको दिखा दे, यानी मुशरिकीन मक्का या कुफार के ताल्लुक से अल्लाह ने जो वादा किया है, या हम आपको फौत कर लें जैसा कि मुशरिकीन की ख्वाहिश है, तो आप पर तो सिर्फ पहुँचा देना ही है, हिसाब तो हमारे ज़िम्मा है, हिसाब हम लेंगे, ये काम आपका नहीं है कि आपकी नज़रों के सामने इन लोगों को सज़ा दी जाए, इन लोगों के ऊपर अजाब आए, नहीं, ये हमारा काम है। आप सिर्फ पहुँचाते रहिए, तबलीग करते रहिए, बाकी सारी जिम्मेदारियाँ आपकी नहीं, हिसाब हम लेंगे, ये हिसाब आपकी ज़िम्मेदारी नहीं है। क्या वो नहीं देखते कि हम ज़मीन को उसके किनारों से घटाते चले आ रहे हैं? क़ुरान को अगर हदीस और असहाबे किराम की फ़हम से हटाकर देखेंगे तो नतीजा बिगड़ता है। ये ज़ाहरी तौर पर ऐसा लगता है कि ज़मीन घट रही है, आयत का मफहूम ये कि क्या वो नहीं देखते कि हम ज़मीन को उसके किनारों से घटाते चले आ रहे हैं। कुछ लोग जो अपने आप को क़ुरान फहमी के बारे में बहुत आला मेयार का समझते, क़ुरान को हदीस से अलहदा करने या हदीस को बेमाना और अपनी अक्ल या अपने मुशाहदात और अपने तजुर्बात को अहमियत देते, वो कहते हैं कि देखो कुरान मजीद ने बयान किया और वो हो रहा है, ज़मीन के पर पानी का हिस्सा बढ़ते जा रहा है और रहने का खुश्की का हिस्सा तंग हो रहा है। कुरान में ये थोड़ी कहा कि तुम्हारे रिहायशी इलाके कम हो रहे हैं और पानी बढ़ रहा है, इसमें यह कहाँ पर चीज़ है? ये ताबीर है ज़मीन का तंग होना। हम कहते हैं कि घेरा तंग हो रहा है, तो घेरा तंग होने का मतलब ये नहीं कि आपको लोगों ने घेर लिया है, नहीं, कहने का मतलब ये कि परेशानियाँ मुश्किलात आपकी ज़िंदगी में बढ़ती जा रही है। तो ये भी कुरान की ताबीर है, ज़मीन तंग होने का मतलब ये कि कुफ्फार घटते जा रहे हैं और मुसलमान बढ़ते जा रहे हैं, उनकी तादाद घटती चली जा रही है, ये इसका मकसूद है। और यही चीज़ दरअसल इस कुरान की ताबीर है और इसकी तफसीर है। अल्लाह कोई अल्लाह हुक्म करता है, कोई उसके अहकाम पीछे डालने वाला नहीं, वाज़े तौर पर बयान किया गया, अल्लाह के हुक्म को कोई तब्दील नहीं कर सकता, ला रातल क़ज़ाई। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि मुसलमानों में ही इस कदर गुमराहियाँ बढ़ चुकी हैं कि नौज़ बिल्ला अल्लाह तबारक व तआला से ज़्यादा पावरफुल इंसान को बना दिया गया कि शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी मरने के बाद किसी को ज़िंदा कर सकते हैं, किसी की उम्र में इजाफा कर सकते हैं, बरसों डूबी हुई बस को बाहर निकाल सकते हैं, तमाम लोग बकायदे हयात होते हैं। मतलब क्या इन चीज़ों का? क्या नाउज़ बिल्ला अल्लाह से ज़्यादा ताकतवर है कि अल्लाह ने जो फ़ैसला किया उस फैसले को इसने रद्द कर दिया? इंसान जब शिर्क की वादियों में भटकता है तो उसकी गुमराहियाँ बहुत शदीद होती हैं। और एक बात कुरान ने बहुत प्यारी बयान की सूरह ज़ुमर में, वइदा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअस्सत फ़ी क़ुलूबिल्लज़ीन ला युमिनून बिह, के जब अल्लाह का अकेले तस्करा किया जाता है, यानी अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की कुदरत कामला, उसकी अजमत व जलालत का, तो इन काफिर जो अल्लाह के ऊपर ईमान नहीं रखते, इन लोगों के दिल सुकड़ने लगते हैं, तकलीफ़ होती है। आज आप वही देखिए, ये जो बिदती है, गुमराह है, बरेलवी है, कब्र परस्त है, इनकी महफिलों में, तकारीर में, खुतबों में कभी अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की अजमत व जलालत का तस्करा नहीं होगा। वही ले दे के कहीं ख्वाजा का, कहीं शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी का, कहीं किसी बुज़ुर्गों का, कहीं किसी पीर का, अल्लाह की अजमत व जलालत नहीं बयान की जाती। और अगर इनके सामने आप अल्लाह की अजमत व जलालत बयान करेंगे तो कुरान ने जो बयान किया कि उनके दिल सुकड़ने लगते हैं, तंगी महसूस होती है, वैसा ही होता है। कभी आप अल्लाह की अजमत व जलालत, उसकी तौहीद और जैसी उसकी शान है, वो चीज़ें आपको नहीं मिलेगी। ये हमेशा इंसानों के वाक़यात को नाउस बिल्ला अल्लाह से कहीं ज़्यादा बड़ा जड़ाकर पेश करने की कोशिश करते हैं। और एक तो इंतहाई घिनौना और संगीन, पता नहीं ये उनकी हिकायत में अभी है कि नहीं है, जो दस्तगीर कहा जाता है, बहुत सारे पोस्टरों के अंदर आपको दस्तगीर लिखा हुआ होगा। दस्तगीर का मतलब हाथ को पकड़ने वाला, थामने वाला, कोई अगर गिर रहा है तो उसके हाथ को पकड़कर बचा लेने वाला।
तो ये एक हकायत नकल करते हैं नऔज़ बिल्लाह, नकल कुफ्र, कुफ्र नबाशत, किसी कुफ्र को बयान करना कुफ्र नहीं होता है। कि एक मरतबा यही शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी और अल्लाह तबारक व तआला ये टहलने के लिए निकले, तो अचानक टहलते टहलते एक जगह के पर अल्लाह गिनने लगा तो ये बचा लिए, उसी से इनका नाम दस्तगीर है, यानी हाथ को पकड़ कर बचाने वाला। नऊज़ बिल्लाह, जहालत की इंतहा है। एक इंसान को इतना पावरफुल, ये जहालत है। इसीलिए कुरान मजीद ने बयान किया कि अल्लाह के फैसले को कोई तब्दील नहीं कर सकता। कुरान को, कुरान पढ़ने से, कुरान समझने से, कुरान के दर्स से इसीलिए लोगों को रोका जाता है कि हकीकत लोगों के सामने आएगी, वो कुरान के सही माना और मफहूम को समझेंगे। इसमें किसी पीर वरी बुज़ुर्गों के फजूल वाक़यात को नहीं बयान किया गया, झूठे वाक़यात को। इसमें अल्लाह की अजमत व जलालत है, उसकी तौहीद है, वो जल्द हिसाब लेने वाला है। इन लोगों से पहले भी, इनसे पहले लोगों ने भी मक्कारी में कोई कमी ना की थी। हज़रत इब्राहिम के ताल्लुक से आप देख लिए, क्या कुछ किया, आग में डालने की कोशिश की गई, अपने शहर से बाहर निकाल दिया गया, जो चाहिए करना था। असाबे कहफ, उनको मारने की कोशिश की, उन्होंने जाकर कहफ में, गार में पना की। अल्लाह ने हमेशा अपने बंदों की मदद की, लेकिन तमाम तदबीरें अल्लाह ही की हैं। असल तदबीर करने वाला सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है। जो शख्स जो कुछ कर रहा है अल्लाह के इल्म में, और ये सब काफिरों को पता चल जाएगा कि इस जहान की यानि मरने के बाद की सज़ा किसके लिए है, मुसलमानों के लिए है, मोमिनों के लिए है, या इन काफिरों और मुशरिकों के लिए, सब पता चल जाएगा। कोई जल्दबाजी करने, घाई मचाने की ज़रूरत नहीं। हम ये समझते हैं कि आज अगर मुशरिकीन हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं, ज़्यादतियाँ कर रहे हैं, कुफ्फार अगर हमारे साथ सख्ती कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि फौरी तौर पर अल्लाह का अजाब आ जाए। मक्का के हालात क्या थे, हजरत सुमैया को बरहना करके शहीद कर दिया गया था, क्या इतने बुरे हालात हमारे यहाँ पर आए नहीं है? कभी खब्बाब बिन अरद को दहकते हुए कोलों के पर लिटा दिया जा रहा है, कैसी कैसी सजाएं नबी को नहीं छोड़ा गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी जब चाहा मारा। ये हालात थे। हम समझते हैं कि ज़रा सी सख्ती आई और उसके बाद अल्लाह की तरफ से अजाब आएगा। क्या हमारा ईमान का मेयार वाकई वैसा है? हमें दूसरों के बजाय अपने ऊपर गौर करना चाहिए कि क्या हम इस कदर कामिल ईमान वाले हैं जैसा अल्लाह को मतलूब है। कहीं ये हमारी ईमानी कमज़ोरी का नतीजा तो नहीं? और हकीकत यही है कि हमारी ईमानी कमज़ोरी का नतीजा है, ये कुफार की सरकशी नहीं, हमारी ईमानी कमज़ोरी है। ये काफिर कहते हैं कि आप अल्लाह के रसूल नहीं। आप जवाब दीजिए कि मुझ में और तुम में अल्लाह गवाही देने वाला काफ़ी है, और वो जिसके पास किताब का इल्म है। अल्लाह काफ़ी है, ख़त्म बात। तुम लोगों के इनकार करने से मेरी रिसालत खतरे में नहीं पड़ सकती, बात ख़त्म हो जाती। और जिन लोगों के पास किताब का इल्म है, यानी यहूद और नसारा, इसलिए कि तौरात में भी आपके आने की बशारत थी, पेशनगोई थी, इंजील में भी थी। और यहूद तो बाकायदा इस बात के बारे में अंसार को डराया करते थे कि एक नबी आने वाला है, उसके पर ईमान लाएंगे और उसके बाद हम तुम पर काबिज़ हो जाएंगे, दुनिया पर हुकूमत करेंगे। तो ये उन लोगों के पास भी इल्म है, अल्लाह ने जिनको किताब अता की, यहूद और नसारा। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह सूरह रात इख्तिताम पज़ीर भी, मुकम्मल भी। इंशाअल्लाह आइंदा दर्स से सूरह इब्राहिम, जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के नाम, उनकी शख्सियत के पर जिसका नाम रखा गया है, मौसूम है, उसका दर्स आइंदा हफ्ते से शुरू होगा। और इस सूरह के अंदर आगे चलकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के कुछ अहम वाक़यात का तज़किरा भी है, और उनकी दुआएं हैं जो इस सूरह के आखिर में बयान की गई है। इंशाअल्लाह तफसील के साथ ये सारे बयानात आइंदा दुरूस में आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमारे अमल को ईमान और अमल सवाले आला बनाए, और हमें कुफ्र, शिर्क, बिदात, खुराफात, रस्मियात, इन तमाम चीज़ों से महफूज रखे जो हमें अल्लाह की नाराज़गी की तरफ लेकर जाती है और जहन्नम की तरफ लेकर जाती है। आमीन। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।